कुत्ते वाली खांसी लगी, बाप से दवाई क्यों नहीं लेती? पाजी बचपन में ना ये कप्पू मेरे बगैर एक पल नहीं रह पाता था। हाँ? याद है हम लुक्का छुपी खेलते थे, मैं छुप जाती थी और फिर तुम मुझे ढूंढ नहीं पाते थे। मैं तुम्हें ढूंढता ही नहीं था, तुम छुप जाती थी, मैं घर चला जाता था। किसने कहा तुझे? ऐसी गंदी जगह पे छुपती थी ना बाजी है। एक बार वॉश बेसिन की पाइप में फंस गई और मैंने फिनाइल डाली, फिर बाहर आई है, छुप जाती थी। तुम जो मर्जी बोल लो, लेकिन ये मेरे पीछे पागल था पागल। एक दिन तो इससे मेरे लिए खून से एक लेटर लिखा था। ओए आई हेट यू कोई खून से लिखता है? मैंने पान खाया था उस दिन, उसकी पीक थी वो।